मछली गैंग है। ये जो कुंडी एक दो मच्छी पकड़ ली भाई इधर से। इस भाई ने पकड़ी ये इसने तो आने की भी नहीं की। इसने एक आने की भी नहीं की काम। हाँ उस्ताद दालपूड़ा देती है दालपूड़ा। या एक ये कुंडी लगाई। सुबह की एक मच्छी पकड़ी साली। अक्खा गर्मी में हमारी ऐसी की तैसी हो गई है। दालपूड़े के नाल गुजारा करने लगे हैं। इससे अब गुजारा होगा। ये साला एक बज चुका। पार लंघना छिड़े जोन सा बंदा जमा नहीं कोशेगा ये पार्टी दे विच। पार्टी च लाला की करिए मच्छी आई एक आई सवेर दी उतो एक वज गया एक मच्छी आई। निमको दे नाल गुजारा हो रहा है। यतीमा दे बाल फिरदे पैने सारे। इस भाई ने यह मच्छी पकड़ी सलमान भट्टी साहब ने। तो ये लो उम्मीद है इससे गुजारा करो। जोड़ा और लेंगे अभी गुजारे के मुतालिक। तेरे हाथ साहब ने तू खिला मेरे हाथ। पहली मच्छी पकड़ी ये पहला नाम जियो। ओ गो आगे चलते हैं। ये जो इनको दोनों ने आने का काम नहीं किया, दो आने का काम दिखा दिया। इधर लूडो खेल रहे हैं ये सलमान साहब। ये आदमी ने बहुत यार मेहनत की। ये आ रहा एक बजने वाला है, एक बजने वाला और ये निमको से गुजारा कर रहे हैं। ये बंदा बहुत मेहनत कर रहा है। मच्छी एकड़ी बड़ी मच्छी एक भी नहीं कछू को मार के पकड़ लिया। चौक लगी है सारा। निमको से गुजारा हो रहा है। एक बच चुका है, एक मच्छी पकड़ी। कैसी इधर लगाई है चार कुंडियाँ। ये बंदा संभाल रहा है, बहुत मेहनत कर रहा है। आएगी मछली। ठीक है, कैसी लगी वीडियो? लाइक करो, सब्सक्राइब करो हमारा चैनल।